तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी को स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पर। तो ये रहा मेरा बाइक जो है टीवीएस राइडर। तो आप सभी को एक का साउंड सुनाता हूँ राइडर का। बाइक न्यूट्रल पे है। हाँ, बाइक न्यूट्रल पे है। ये देखिए, नहीं तो स्टार्ट नहीं होता है। जब तक गियर में रहता है तो नहीं स्टार्ट होता है, क्योंकि इसका स्टन चालू है ना, इसलिए। अभी दिखाते हैं, एग्जॉस्ट का साउंड सुनाते हैं आप सभी को। तो बताइए कैसा लगा कमेंट करके मेरा बाइक का साउंड। और रखते हैं, बाय बाय।